फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने iQOO Z9X एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन से जब भी फ़ोन करते समय अगर आपके फ़ोन से आवाज़ नहीं आ रही है, तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन को ना एक बार रीस्टार्ट करना है, ठीक है? अगला काम ये करना है, आपके मोबाइल फ़ोन में फाइल का ऐप है ये वाला, इस फाइल के ऐप को ओपन करना है। अब देखिए इस ऐप में आपको ना नीचे की साइड ऐप्स का ये वाला ऑप्शन आपको टैप करना है, ठीक है? अब यहाँ पर आपको सबसे ऊपर ये सिस्टम ऐप लिखा है ना, सिस्टम ऐप पे टैप करना है। अब देखिए इस पेज में आप नीचे आएँगे तो आपको ये एंड्रॉइड सिस्टम का ऑप्शन मिलता है, इसे टैप करना है। अब इसके अंदर आपको स्टोरेज एंड कैच का ये ऑप्शन आपको टैप करना है। अब यहाँ पर आपको क्लियर कैच का ये वाला ऑप्शन टैप करना है, तो आपका ये कैच के सामने वाला डेटा ज़ीरो हो जाता है, ठीक है? अगला काम ये करना है, आपके फ़ोन का जो स्पीकर है, स्पीकर को हल्का हाथों से साफ करना है। होता क्या है, स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल-मट्टी जमा हो जाती है, जिसके कारण मोबाइल से फ़ोन करते समय फ़ोन से आवाज़ नहीं आती है। तो ध्यान रखिएगा, स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है, ज़्यादा ताकत या दबाव नहीं लगानी है, ठीक है? अब देखिए अगला काम ये करना है, इंटरनेट चालू करके मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें आपको सबसे ऊपर ये सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सिस्टम अपडेट आपको लिखना है, ठीक है? नीचे आपको सिस्टम अपडेट का ये ऑप्शन आता है, इसे आपको टैप करना है, ठीक है? अब देखिए आपको ना इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है, तो उसे आपको टैप करके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है? अब देखिए अगला काम करना ये है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन को ना रीसेट करना है। देखिए मोबाइल फ़ोन को ना रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं ना, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए, सबसे ऊपर आपको ये सर्च आइकन का ऑप्शन टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। नीचे आपको ये ऑप्शन मिलता है इरेज़ ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट, इसे टैप करना है। इसके अगले पेज में इरेज़ ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट पे दोबारा टैप करेंगे तो इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फ़ोन को रीसेट करने से पहले 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है ना, उसका बैकअप ले लीजिए अपने फ़ोन में। और दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और जीमेल आईडी का पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रख लेना है। तो ये 2 काम पहले करना है, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है? तो मेरे बताए हुए तरीके आपको यूज़ करने से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है ना?